और बड़ी खबर आपको बताते हैं, जहरीले कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया और आज सुप्रीम कोर्ट इस मामले में सुनवाई करने जा रहा है। ये बड़ी और अहम खबर इस वक्त है कि आपको बताते हैं, जहरीले कफ सिरप पर आज सर्वोच्च अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। एक ऐसा मामला जिससे पूरा देश हिला के रख दिया है। मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान, कई राज्यों तक इस जहरीले कफ सिरप की मार पहुंची और आज सुप्रीम कोर्ट में जब इस मामले की सुनवाई होगी तो सबकी नजरें टिकी होंगी सुप्रीम कोर्ट पर, जहां हो सकता है कि यह सवाल पूछा जाए कि सिस्टम सोता रहा और कई बच्चों ने दम कैसे तोड़ दिया। श्रीसन फार्मा के मालिक जी रंगनाथन गिरफ्तार कर लिया गया है और यह तस्वीर उसी वक्त की आपको दिखा रहे हैं जब गिरफ्तारी हुई। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी और सबकी नजर होगी सुप्रीम कोर्ट पर। एक और बड़ी खबर आपको बता दें, कफ सिरप केस की सीबीआई जांच की मांग खारिज कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस याचिका को खारिज कर दिया गया है। यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहरीले कफ सिरप पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई और सीबीआई जांच की मांग को खारिज कर दिया गया है।